बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 3 रमज़ान मुबारक और रईसुल जामिया प्रोफेसर डॉक्टर शकील अहमद रुशद साहब की जानिब से एम्प्लॉइज़ में बाइक्स की डिस्ट्रीब्यूशन की जा रही है। तो ईद की खुशी में और रमज़ान मुबारक की बरकत की खुशी में उन्होंने अपने एम्प्लॉइज़ को जो है न्यू बाइक्स का गिफ्ट दिया है, जिसको हासिल करके एम्प्लॉइज़ बहुत ज़्यादा खुश हैं। इसके अलावा जो है शकील रुशद साहब ने तमाम एम्प्लॉइज़ को रशम भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिए है, ईद के कपड़े भी डिस्ट्रीब्यूट कर दिए हैं। और मेरे ख्याल में इस तरह के दायरा पूरे पाकिस्तान में नहीं है, बल्कि अलहम्द की जॉब के लिए तो मैं ये कहता हूँ कि लोगों को बहुत सी दुआएं करनी होती है, मन्नत मांगनी होती है, उसके बाद अगर वो कबूल होती हैं तो उनको अलहम्द में जॉब मिलती है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ काबिलियत मायने नहीं रखती। और ये खलूस जो है रईसुल जामिया प्रोफेसर डॉक्टर शकील अहमद रुशद साहब का ही है, जो अपने स्टाफ के लिए है। और वो अपने स्टाफ को कभी भी तना नहीं छोड़ते, चाहे वो कोई मेडिकल की प्रॉब्लम हो या कोई घर की प्रॉब्लम हो या कभी लोन की प्रॉब्लम हो या कभी कोई मैरिज वगैरह की प्रॉब्लम हो, वो हमेशा अपने एम्प्लॉइज़ के साथ हैं। और इसीलिए वो कहते हैं कि अलहम्द जो है कोई इदारा नहीं है, बल्कि अलहम्द एक फ़ैमिली है। और वो वाकई इस इदारे को जो है एक फैमिली की तरह लेके चलते हैं। और इस फैमिली में उनका रोल वही है जो एक घर में एक वालिद का होता है। जैसा वालिद अपनी औलाद को कभी तना नहीं जो है छोड़ती, उसी तरह जो है रईसुल जामिया प्रोफेसर डॉक्टर शकील अहमद रुशद भी अपने स्टाफ को कभी तना नहीं छोड़ते और उनको हर हाल में उनके साथ ही होते हैं। जी, बहुत ही खुशी का मौका है